वेलकम टू फिनटेक गियर्स। सो इन टुडेज़ वीडियो हमारे पास एक डेस्कटॉप है जिसमें आप देख सकते हैं कि हमने इसको ऑन करा हुआ है, लेकिन इसका जो CPU फ़ैन है वो ऑन हो रहा है। ठीक है, उसके बाद ऑफ़ हो रहा है। वो देखिए, फ़ैन ऑफ हो गया, फिर ऑन हो गया, फिर ऑफ हो गया। आप देख सकते हैं कि इसकी सप्लाई ऑन है। ठीक है, इसका स्विच ऑन है इसका, और ये देखिए कोई डिस्प्ले भी नहीं आ रहा है इसके अंदर। तो जब ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो बेसिकली क्या करते हैं हम मेन्यू इंटरफेस यूज़ करते हैं। जैसे हमने मदरबोर्ड यूज़ करा, उसके अंदर हमने रैम यूज़ करी, कनेक्ट करी, सप्लाई कनेक्ट करी, और बाकी सब चीज़ें जैसे आपका ग्राफिक कार्ड हो गया, हार्ड डिस्क हमने रिमूव कर दी इसके अंदर। तो मिनिमम सेटअप रखेंगे। तो क्या करेंगे, हम इसकी CMOS चेक करेंगे। CMOS हमने इसकी चेक कर ली है। उसके बाद पावर सप्लाई चेक कर सकते हैं, इसका हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया कैसे हम चेक कर सकते हैं। और हम उसके बाद उसकी मदरबोर्ड और फिर रैम रहेगी, तो हमने इसकी रैम भी जो है ना, रैम भी हमने इसमें न्यू लगा दिया है। लेकिन उसके बाद भी क्या हो रहा है कि इसके अंदर सेम इशू आ रहा है। तो क्योंकि रैम यूजली क्या होता है कि हमने न्यू रैम लगा दी तो हमें लगता है कि मदरबोर्ड का इशू है, लेकिन रैम न्यू लगाने का सेम इशू है। तो हम इस पर क्या करते हैं कि कई बार क्या होता है कि इसमें स्लॉट का भी इशू आता है। जैसे कि हमने इस पर न्यू रैम लगा दी है दोबारा, लेकिन तब भी सेम इशू आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम बेसिकली पावर ऑफ करेंगे। तो यूजली क्या होता है कि जैसे रैम ने चेंज कर दी, न्यू लगा दी, लेकिन तब भी सेम इशू। लेकिन कई बार स्लॉट का भी इशू होता है, जैसे कि हम इसको दूसरे स्लॉट पर लगाते हैं। इसको हम पहले क्लीन कर लेंगे, कोई भी रैम लगाएंगे इससे कॉन्टैक्ट से। उसके बाद इसको हम दूसरे स्लॉट पर भी लगा के देखेंगे। हमने इसको प्रॉपरली टाइट कर दिया है इसके अंदर। मेक श्योर कि ये प्रॉपरली इसके अंदर कनेक्ट हो रहा है आपकी। अब हम क्या करेंगे, और ये जो लॉक्स हैं ये पूरे कनेक्ट हो इसके अंदर। अब हम क्या करेंगे, इसको दोबारा ऑन करेंगे। इसको ऑन कर दिया हमने। अब इसको हम स्विच को ऑन करते हैं। ऑन करा, देखिए इसका जो फ़ैन है अब कंटिन्यूसली रन कर रहा है। और देखिए उसके ऊपर डिस्प्ले भी आ गया इसका। फिलहाल हमने हार्ड डिस्क इसकी लगाई हुई थी तो वो बूट भी हो रही है प्रॉपर। सो दैट मीन्स कि ज़रूरी नहीं है कि आपकी रैम खराब हो तो आपका स्लॉट भी ख़राब हो सकता है। जैसे कि इस मदरबोर्ड का जो ये फर्स्ट स्लॉट है ये मुझे लग रहा है डिफेक्टिव है। तभी हमें क्योंकि हमने पुरानी रैम को भी जब हमने दूसरे स्लॉट पर लगाया तो हमारा सिस्टम चल गया। इसका मतलब रैम का इशू नहीं है, स्लॉट का इशू है। तो अगर आपके पास भी ये इशू आए तो आप इसको ऐसे रिजॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।